share that question. Today we'll discuss the questions, whatever questions you are solving and you have a doubt. If any previous year questions you have, then Sasi Kumar, just share that question. Yes, sir. क्वेश्चन बोल दे सर, है सर तो छोटा सा ही बोलिए सर. व्हाट इज रिट्रेंसी सर? व्हाट इज, एक मिनट, व्हाट इज रिट्रेंसी सर? RWNTRANCY. आफ्टर दैट एनी पर्टिकुलर कनेक्शन विद द क्वेश्चन? नो सर, नोट, शॉर्ट नोट लिखना है सर इस पे. ओनली रिट्रेंसी? यस सर, शॉर्ट नोट लिखना है. यस, ओनली. See, basically in context of multiple processors we have. Hello. Now I just mute and you just raise the hand whenever you want to say, because some noise is there. Okay. There is one more section we have to discuss under this, that is the file access. So, hum log already isko discuss kiye the. So, we have two types of access to the particular file, sequential and random, or you can say direct access to the particular files. Now, basically, that is the particular terminology, क्या था पूरा बोले तो री इंट्रेंसी, ठीक है ना? री इंट्रेंसी दैट मीन्स कि दिस इज द कॉन्सेप्ट, व्हेनेवर द मल्टीपल इंस्टेंसिएशन अकर विद इन द सिस्टम, ठीक है ना? तो जैसे हम लोग प्रोग्राम लिखते हैं, तो इफ यू आर राइटिंग प्रोग्राम इन सी लैंग्वेज, ठीक है ना, इन सी लैंग्वेज, then at least there is one function, you know, whenever you are writing C language program, then there at least one function, that is the main function. But you have to introduce, as per your requirement, time to time you have to introduce several functions as per requirement. Now that several function may be your built-in function or any user-defined function whenever you are writing program. Now what is re-entrancy? Main function के अलावा जो भी function हम लोग use कर रहे हैं, वो main function के अलावा जो भी function use कर रहे हैं, वो हमारा क्या है, एक order, यानी एक segment form में हमारा जो है represent होता है. तो there are various segment in your program. And as like token, जैसे हम लोग टोकन देखते हैं, तो whenever we are writing program, then we are using several tokens. तो tokens का एक order of placement, order of execution होता है. उसी तरह से once your program holds several function, then there must be one order of execution of each and every section. तो main function is enclosed all the functions inside the particular as a block of a statement, and one by one the particular segment of the part of the program get executed. Ek ke baad ek aapka execute hoga. So that means ki jab aapka main function, yani ki jab aapka program execute hoga, to several calls hoga, number of calls hoga, calls for the several part of the procedures, subroutine you can say. So number of times jo calling hoga for fulfillment of objective, that is the part of the procedures का ही part होगा, ठीक है ना? तो ये आपका program जब execution successfully तभी कर पाएगा जब each and every part of or segment of the code is concurrently get executed after giving the commands for execution. तो जैसे ही execution command देगा, तो ये आपका इसको execute करने के लिए आपका processor तो single है,
तो सिंगल प्रोसेसर इज यूज टू कॉन्करेंटली एक्सेसिंग एग्जीक्यूटिंग द सेगमेंट ऑल द सेगमेंट ऑफ द पर्टिकुलर प्रोग्राम, ठीक है ना, टू फाइनलाइज द ऑब्जेक्टिव, किसी भी ऑब्जेक्टिव को फाइनलाइज करने के लिए जब आप सारे सेगमेंट को यूज कर, सारा सेगमेंट आपका सक्सेसफुली कंप्लीट होगा तभी जाके मेन फंक्शन जो है वो सक्सेसफुली एग्जीक्यूशन उसका ओवर होगा। तो अब यहाँ पर क्या है कि एक ऑर्डर ऑर्डर ऑफ जो है आपका स्पैन ऑफ कंट्रोल यहाँ काम करता है, जिसके लिए अलग अलग रजिस्टर सेट हम लोग यूज करते हैं। हम लोग यूज करने का मतलब है कि आपका प्रोसेसर, योर प्रोसेसर यूजेस सेवरल रजिस्टर्स टू अकम्प्लिश द पर्टिकुलर टास्क। लाइक वन ऑफ द इम्पोर्टेंट रजिस्टर इज द स्टैक रजिस्टर एंड द स्टैक सेगमेंट ऑल्सो, यू कैन से ये दो पर्टिकुलर सेगमेंट। स्टैक रजिस्टर जस्ट मेंटेन द ऑर्डर ऑफ एग्जीक्यूशन की विच सबरूटीन इज कॉल्ड फर्स्ट, विच वन कॉल्ड नेक्स्ट, एंड इट इज टोटली कॉन्करेंटली गेट एग्जीक्यूटेड टू फाइनलाइज द मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ द पर्टिकुलर प्रोग्राम। तो इसको आप बोल सकते हैं रीड इंट्रेंसी, यू कैन राइट द डेफिनेशन इन दिस मैनर कि व्हेनेवर एनी कंप्यूटर प्रोग्राम गेट एग्जीक्यूटेड और सबरूटीन गेट एग्जीक्यूटेड, इट इज कॉल्ड री इंट्रेंट, और यू कैन से द टर्मोलॉजी कॉल्ड री इंट्रेंसी व्हेनेवर मल्टीपल इन्वोकेशन शुड टेक प्लेस। तो मल्टीपल इन्वोकेशन का मतलब यहाँ पर क्या है, आप जब आप पढ़िएगा जब जावा, तो जावा में देर इज RMI, ठीक है ना, रिमोट मेथड इन्वोकेशन। तो RMI, जब कॉन्सेप्ट RMI का आपके पास होगा तो यू हैव प्रॉपर एक्नॉलेजमेंट ऑफ मेथड इन्वोकेशन। अभी आप अगर पाइथन पढ़े होंगे तो क्लास का कॉन्सेप्ट होगा, ठीक है, तो क्लास का कॉन्सेप्ट होगा, तो क्लास के मेथड या एट्रीब्यूट्स को एक्सेस हम कैसे करते हैं, उसके ऑब्जेक्ट के थ्रू, ठीक है। अब रिट्रेंसी को समझिए, अगर हम सिंगल ऑब्जेक्ट से एट्रीब्यूट्स एक्सेसिंग कर रहे हैं किसी क्लास का, तो हमारा जो है एक ऑब्जेक्ट के लिए वर्कआउट होगा। लेकिन अगर हमारे पास एरे ऑफ ऑब्जेक्ट है, सपोज इंटायर क्लास का हमको अगर डेटा एक्सेस करना है, तो ये क्या होगा, मल्टीपल आपका इन्वोकेशन होगा ना, मल्टीपल आपका जो है प्रोग्राम का जो क्लास का जो आपका एट्रीब्यूट्स या जो भी मेथड है वो मल्टीपल ऑब्जेक्ट के लिए वर्क करेगा। और ये काम कैसे होगा, तो जब आप लूप कंस्ट्रक्ट लेंगे तो लूप कंस्ट्रक्ट में वन बाय वन आफ्टर अनदर यू आर टेकिंग सेवरल ऑब्जेक्ट, एंड व्हेनेवर द ऑब्जेक्ट इज सिलेक्टेड देन फॉर पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट द बिहेवियर एंड द एट्रीब्यूट्स इज ऑल्सो एक्सेस थ्रू द मेथड ऑफ द क्लास। आपका जो क्लास का मेथड है उसके थ्रू हर ऑब्जेक्ट का अपना नेचर जो है वो एक्सेस होगा, तो ये आपका कॉन्करेंटली एक्सेस होगा। दैट टर्मोलॉजी यू कैन से रिट्रेंसी, इट इज ऑल्सो टर्म्ड एज रिट्रेंसी व्हेनेवर मल्टीपल इन्वोकेशन शुड टेक प्लेस विद इन द सिस्टम टू फॉर्मुलेट द पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव। तो यहाँ पर भी इस क्लास में जितने लोग बैठे हैं, अगर सारे लोगों का अगर डेटा हमको रिट्रीव करना हो पर्टिकुलर क्लास के थ्रू, तो हम क्या करेंगे, हम एरे ऑफ ऑब्जेक्ट लेंगे, सपोज दिस क्लास कंटेंस 100 स्टूडेंट्स, द साइज ऑफ एरे हम लेंगे 100, एंड जो हमारा साइज ऑफ ऑब्जेक्ट होगा एरे ऑफ ऑब्जेक्ट फॉर्म में जो लेंगे वो 100 डेटा यानी 100 वेरियस पर्संस का बेसिक डिटेल्स जो क्लास में हम एट्रीब्यूट्स के रूप में लिए होंगे, लाइक ID, रोल, जो भी कोर्स है, नेम है, यूनिवर्सिटी है, वो डिटेल्स हमारा जो है वो रिफ्लेक्ट करेगा मल्टीपल इंस्टेंसिएशन के साथ। यानी कि उस ऑब्जेक्ट का, यानी जैसे ही ऑब्जेक्ट एक्सेस करेंगे तो क्लास यानी कि इन्वोक होगा, मेथड इन्वोक होगा क्लास का। जैसे ही इन्वोक होगा तो कोई एक ऑब्जेक्ट के लिए नहीं होगा, मल्टीपल टाइम्स आपका जो है वो मेथड कॉल होगा। तो मल्टीपल टाइम्स जब मेथड कॉल होगा तो वो किसी एक ऑब्जेक्ट के लिए नहीं, सेवरल ऑब्जेक्ट के लिए कॉल आउट होगा। तो इस तरह के प्रोसेस को आप बोल सकते हैं कि अगर आप इस पर्टिकुलर प्रोसेस को एग्जीक्यूट करने के दौरान हो सकता है कि कोई किसी भी तरह का इंटरप्शन आएगा। इंटरप्शन क्या हो सकता है, किसी तरह का इंटरप्शन मतलब रुकावट अगर आता है, तो व्हाट टाइप्स ऑफ इंटरप्शन यू थिंक दैट क्या कर हो सकता है कि लॉजिकल कोई एनालाइजर आपका काम नहीं कर रहा हो, लॉजिकल जो प्रोसीजर ले रहे हैं तो जिस ऑब्जेक्टिव को आप करना चाह रहे हो वो ऑब्जेक्टिव आपका काम नहीं कर पा रहा है, या इसके अलावा और क्या हो सकता है कि आपका प्रोग्राम ऐसा हो कि आपके प्रोग्राम में कोई हेडर फाइल, जैसे सपोज C++ या C का प्रोग्राम लिखते हैं तो उसमें आप हेडर फाइल इंक्लूड करते हैं। अब ये हेडर फाइल इंक्लूड किए हैं, सपोज कोई बिल्ट इन फंक्शन आपने यूज किया है,
अब वो बिल्ट जैसे फंक्शन शुड हैव अ प्रोटोटाइप दिस टाइप्स ऑफ एरर जनरेटेड व्हेनेवर यू आर नॉट टेकिंग एनी हेडर फाइल इन अ प्रॉपर मैनर. तो अगर कोई हेडर फाइल नहीं लिए तो यहाँ पे इंटरप्ट जनरेट होगा. तो बार बार ये आपका प्रोग्राम आप एग्जीक्यूट करेंगे और बार बार आप क्या देखेंगे, एक ही तरह का एरर आ रहा है और उस एरर के चलते आपका मेन ऑब्जेक्टिव फुलफिल नहीं हो रहा है. वो एरर किसी पार्ट ऑफ द पर्टिकुलर लाइन या पार्ट ऑफ द पर्टिकुलर प्रोग्राम जो है उसके चलते एरर क्रिएट हो रहा है. रेस्ट ऑफ द प्रोग्राम इज ओके बट यू आर नॉट इन ए पोजिशन टू एग्जीक्यूट योर प्रोग्राम इन ए सक्सेसफुल मैनर. तो बार बार आपको क्या करना पड़ता है, उस पर्टिकुलर सेक्शन को चेकआउट करना पड़ता है. अगर वो सही हो गया देन आपका वो प्रोग्राम एग्जीक्यूशन कंप्लीट करेगा, अदरवाइज आपका प्रोग्राम जो है वो इंटरप्टेड रहेगा. री इंट्रेंसी का मतलब री, इसीलिए री लगा हुआ है कि नंबर ऑफ टाइम्स यू हैव टू चेकआउट और यू हैव टू वैलिडेट द पर्टिकुलर पार्ट ऑफ कोड ड्यू टू सर्टेन वार्निंग और एरर अकर, ठीक है ना, फॉर सक्सेसफुल एग्जीक्यूशन ऑफ द पर्टिकुलर सीक्वेंस. अब ये चीज आपका क्या होगा, जैसे आप कोई प्रिंट जॉब दे रहे हैं, सिंपली आप प्रिंट जॉब दे रहे हैं, प्रिंटर नहीं ले रहा, तो आप क्या करेंगे, बार बार प्रिंटर को चेक करेंगे, डिवाइस को चेक करेंगे, ठीक है ना, और जब तक वो ओके नहीं होगा तब तक आपका आगे का जॉब जो है वो फाइनलाइज नहीं हो पाएगा. तो ये जब तक आपका पहले वाला काम पूरा नहीं होगा, जैसे इंटरप्रेटर अगर एग्जाम्पल लेते हैं, हम लोग अभी कंपाइलर का एग्जाम्पल ले रहे हैं, इंटरप्रेटर का एग्जाम्पल ले रहे हैं, तो अगर आपका जैसे पाइथन आप लिखते हैं प्रोग्राम, तो पाइथन में अगर लाइन नंबर 2 में एरर है तो लाइन नंबर 3 आपका वर्क नहीं करेगा. तो लाइन नंबर 2 को पहले, यानी कि नेक्स्ट जाने के पहले प्रीवियस वाले को ओके करना पड़ेगा. तो इंटरप्रेटर का कॉन्सेप्ट ही है रिटेंसी, यानी कि आप बार बार प्रीवियस कॉन्सेप्ट को चेक, यानी कि प्रीवियस जो आपका इंस्ट्रक्शन है उसको चेक करने के बाद ही आगे बढ़ेंगे. कंपाइलर में क्या है कि यू आर गेटिंग द मैसेज और एरर लॉग एट ए टाइम एंड वन बाय वन यू चेक द लॉग एंड लॉग फाइल एंड द एरर मैसेज एंड देन यू रेक्टिफाई द एरर वन बाय वन. बट इन केस ऑफ इंटरप्रेटर यू हैव टू चेक आउट द प्रीवियस स्टेटमेंट टू जनरेट द नेक्स्ट स्टेटमेंट. तो नेक्स्ट स्टेटमेंट इज जनरेटेड विच इज रिलेटेड विद द पर्टिकुलर सेम प्रोग्राम बट नेक्स्ट पार्ट ऑफ द कोड गेट एग्जीक्यूटेड वंस द प्रीवियस कोड इज ओके. तो यू हैव टू चेक आउट द पर्टिकुलर प्रोग्राम वन बाई वन और नंबर ऑफ टाइम चेकिंग में आकर इफ द प्रॉब्लम इज नॉट रिजॉल्व बाई यू. तो हो सकता है कि प्रॉब्लम किसी और कारण से हो, लाइन नंबर एरर किसी और के कारण हो रहा हो, तो यू हैव टू चेक आउट द पर्टिकुलर सेक्शन ऑफ द प्रोग्राम नंबर ऑफ टाइम. तो ये चीज नॉर्मली हम लोग जब प्रोग्रामिंग करते हैं तो वहां पर ये नंबर ऑफ टाइम्स हम लोग इस चीज को देख पाते हैं. तो आपको कोई एग्जांपल इसका कोई आप दे सकते हैं, कोई एग्जांपल, ऐसा कोई एग्जांपल जिसमें रिटेंसी का जरूरत हो, जैसे रिकर्सिव प्रोग्राम का एग्जांपल लीजिए, यू कैन टेक द एग्जांपल ऑफ रिकर्सन. ठीक है, आइट्रेशन में तो फिक्स्ड हो जाता है, सेट कर देते हैं, बट रिकर्सिव प्रोग्राम का एग्जांपल ले सकते हैं, उसमें रिटेंसी बता सकते हैं. रिकर्सिव प्रोग्राम में क्या होता है, बार बार कंट्रोल बाहर जाता है. तो यू ऑल्सो हैव द कॉन्सेप्ट ऑफ आइट्रेशन एंड रिकर्सन. व्हाट इज द बेसिक डिफरेंस बिटवीन आइट्रेशन एंड रिकर्सन, कोई बताएंगे एनीवन? अगर ये बताएंगे तो ये कॉन्सेप्ट अच्छा से आप लिख सकते हैं एग्जाम में, एग्जाम्पल बेस्ड. रिटेंसी बेसिक डिफरेंस, हाँ बोलिए सर. Iteration का मतलब होता है सर लूपिंग, जस्ट लाइक लूप कर रहा है सर, कंट्रोल के अंदर. हाँ, प्रोग्रामिंग में recursion, हाँ कंट्रोल स्ट्रक्चर यूज करते हैं. यस सर. तो यहाँ पर दो तरह का कंट्रोल स्ट्रक्चर यूज करते हैं, एक डिसीजन और दूसरा होता है आपका लूप. यस सर. तो डिसीजन तो कहीं पर भी यूज हो सकता है, लेकिन अगर आइट्रेशन और रिकर्सिव, आइट्रेटिव और रिकर्सिव फंक्शन के बारे में अगर पूछा जाए तो आइट्रेशन में कौन सा स्ट्रक्चर यूज आप ज्यादा करते हैं? लूप सर. आइट्रेशन में बेसिकली वी आर यूजिंग लूप कंट्रोल. बिकॉज व्हाई वी आर टेकिंग लूप, बिकॉज ड्यू टू फाइनाइटनेस. यस सर. यस सर, फाइनाइटनेस. देयर इज अ फाइनाइटनेस, दैट्स व्हाई यू कैन इनिशिएट एंड terminate the particular block of a statement with a specific condition. Condition के साथ
उस कंडीशन के बेसिस पर आप इनिशिएट करके और क्लोज कर सकते हैं, तो आइटरेटिव प्रोसीजर्स। लेकिन रिकर्सिव में ऐसा नहीं है, रिकर्सिव में आपके पास कोई एग्जैक्ट एंडिंग पॉइंट आप नहीं लेके चलते हैं। इसलिए वहां पर आपका क्या है कि नंबर ऑफ टाइम्स कंडीशन चेक वेरीफाई वैलिडेट होता है। रिकर्सिव प्रोग्राम जो है वो कंडीशंस को जब तक कंडीशंस सेटिस्फाई करेगा तब तक वो चलेगा, ठीक है ना। तो इसमें क्या है कि एक स्पेसिफिक कंडीशंस होता है और जहां पर हम डिसीजन कंट्रोल स्ट्रक्चर बेसिकली ज्यादातर यूज करते हैं रिकर्सिव प्रोग्राम के लिए। अब डिसीजन कंट्रोल इसलिए क्योंकि लूप कंट्रोल जब यूज करेंगे तो इससे आपका कर्सर बार बार बाहर नहीं जा पाएगा। एक बार कर्सर लूप के अंदर गया तो वो इंटायर वर्क करके ही बाहर निकलेगा। तो आइटरेटिव प्रोसीजर से आप लिखेंगे तो वहां पर नहीं है, लेकिन रिकर्सन का आप एग्जांपल रिटेंसी में ले सकते हैं। रिकर्सिव प्रोग्राम अगर लिखते हैं तो रिकर्सन इज द एग्जांपल ऑफ रिटेंसी, बिकॉज नंबर ऑफ टाइम्स योर वेरिएबल इज चेंज इट्स वैल्यू, ठीक है ना, एंड बिफोर एंटरिंग द पर्टिकुलर ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट इट विल चेक, एंड वंस द कंडीशन इज ओके देन आफ्टर द ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट गेट एग्जीक्यूटेड सेवरल टाइम्स, नंबर ऑफ टाइम्स आपका एग्जीक्यूशन होता है। जैसे सिंपली आप फैक्टोरियल का एक प्रोग्राम लिखते हैं, आइटरेटिव लिखेंगे तो क्या होगा, n इक्वल टू अगर 5 लेंगे तो i इक्वल टू 1 से लेकर i लेस देन इक्वल टू 5 i प्लस प्लस यस हो गया, और फॉर लूप के अंदर डाल देंगे और यहां पर एक फैक्टोरियल के लिए एक एक्युमुलेटर ले लेंगे f इक्वल टू f इनटू i कर देंगे, यस तो ये फिक्स हो गया, यानी कि i का वैल्यू 1 से 5 बार चलेगा और f का वैल्यू 1 इनिशियलाइज किया हुआ है। तो इस केस में ये 5 टाइम्स में आपका फैक्टोरियल 120 प्रिंट कर देगा, यानी निकाल देगा, और बाद में आप इसको प्रिंट कर देंगे तो प्रिंट एफ करके आप इसको प्रिंट कर लेंगे परसेंटेज डी एफ, तो फैक्टोरियल का वैल्यू प्रिंट होगा। बट इन केस ऑफ रिकर्सन, तो रिकर्सिव प्रोग्राम में यू हैव टू चेक आउट द नंबर, यहाँ पर तो काउंटर ले लिए, लूप ले लिए, बट इन दिस केस यू हैव टू चेक आउट द नंबर। आपने प्रोग्राम लिखा होगा सम ऑफ द डिजिट, ये सब प्रोग्राम लिखे होंगे, यस सर, सम ऑफ द डिजिट ऑफ एनी नंबर, तो सम ऑफ द डिजिट आप लूप से भी लिखे होंगे आइटरेटिव प्रोसीजर्स, और रिकर्सिव प्रोग्राम भी लिखे होंगे, दोनों लिखे है ना, यस। तो रिकर्सिव में क्या करना पड़ता है, हर बार आप नंबर एक्सट्रैक्ट करते हैं, नंबर के डिजिट को निकालते हैं और उसके बाद इसको सम अप करते हैं, सम इक्वल टू सम प्लस डिजिट, और yes. फिर नंबर को मॉडिफाई करते हैं, yes. ये जो काम आप बार बार कर रहे हैं ये चीज आप एक बार लूप के अंदर कर लेंगे, ठीक है ना, लेकिन yes. अगर रिकर्सिव प्रोसीजर लिखते हैं तब उस केस में क्या होता है, हर बार आपको नंबर को फंक्शन में भेजना होता है रिकर्सिवली, बिकॉज रिकर्सन इज व्हाट, रिकर्सिव फंक्शन इज व्हाट, द फंक्शन विच कॉल इटसेल्फ रिपीटेडली, फंक्शन विच कॉल इटसेल्फ repeatedly, repeatedly का मतलब ही हो गया, that means number of times you are checking the particular number to perform the operation, यानी to finalize the operation. Are you getting the point? Yes. So you can take any example of recursion to represent that one. अब और any other question? सर इसका थोड़ा लिखेंगे, थोड़ा किसी एग्जांपल ऐसे थोड़ा, हाँ बोलिए सर, मैंने आपको व्हाट्सएप पे क्वेश्चन मैसेज किया, भोजन भेजे हैं, देखिए लिनक्स का कर्नल जो है वो पेजिंग को अलाउ नहीं करता है, इसलिए क्योंकि लिनक्स का जो कर्नल है वो आपका मल्टीपल सेशन लॉगिन करता है, तो मल्टीपल सेशन जब होगा तो उस केस में पेजिंग स्ट्रक्चर, इसका आंसर आपको हम डिटेल्स में भेज पाएंगे, ठीक है ना, तो इसको अभी डिस्क्राइब जो जो है करने से अच्छा इसका हम कंप्लीट आंसर एक बार देंगे, आप उसको एक बार पढ़िएगा, उसके बाद इसको एनालाइज करेंगे तो ज्यादा क्लियर होगा, क्योंकि बहुत सारा इसमें कॉन्सेप्चुअली जो डायग्रामेटिक होगा, यस सर, नोटेशन को एक बार एनालाइसिस, 12 नंबर का क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आया हुआ है क्या, यस सर, 12 नंबर का, ठीक ठीक।
कर्नल आपको बताया गया है लिनक्स में? नो सर। कर्नल स्ट्रक्चर बताया गया लिनक्स में? नो सर, ओवरव्यू दिया गया सर, डिटेल में नहीं किया गया। अच्छा, कर्नल का नहीं बताया गया है? तो कर्नल का स्ट्रक्चर थोड़ा सा स्ट्रक्चर देखना पड़ेगा, तो आर्किटेक्चर ऑफ कर्नल, बिकॉज कर्नल इज द मेन रिसोर्स एलोकेटर ऑफ एनी ऑपरेटिंग सिस्टम। तो विंडोज में भी देयर इज अ कर्नल, इन लिनक्स आल्सो देयर इज अ कर्नल, दैट इज द सुपरवाइजरी प्रोग्राम व्हिच सुपरवाइज द ओवरऑल ऑपरेशंस ऑफ द पर्टिकुलर सेगमेंट। तो कर्नल के लिए आपको जो है लिनक्स का कर्नल पार्ट पहले थोड़ा सा देखना पड़ेगा। कर्नल एक्चुअली क्या, कर्नल का आर्किटेक्चर थोड़ा सा रिमाइंड करिए, एनी आइडिया अबाउट द आर्किटेक्चर ऑफ कर्नल, एनीवन? कर्नल सारे काम के लिए वही जिम्मेदार होता है मेरे ख्याल से, जैसे हम लोग ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज का आर्किटेक्चर देखते हैं उसी तरह से देयर इज ए आर्किटेक्चर ऑफ कर्नल। तो यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम बेसिकली उसको कर्नल से ही रिप्रेजेंटेशन होता है, तो इट इज द कोर पार्ट, यू कैन से ये लिनक्स का कोर पार्ट हो गया आपका कर्नल। तो जैसे हम लोग आर्किटेक्चर देखते हैं, ठीक है ना, व्हेन वी डिस्कस द आर्किटेक्चर देन वी जस्ट डिस्कस द लिनक्स आर्किटेक्चर। तो जैसे विंडोज का आर्किटेक्चर देखे थे, तो लिनक्स के भी आर्किटेक्चर में देयर इज ए स्टैंडर्ड, देयर इज ए यूजर। तो सबसे पहला आपका यूजर है, देन यूजर जो है हैंडल द यूटिलिटी प्रोग्राम्स, ठीक है ना। तो एज लाइक पर्टिकुलर देयर इज ए यूटिलिटी प्रोग्राम्स, यूटिलिटी यू ऑलरेडी हैव अ कॉन्सेप्ट। देन देयर इज ए स्टैंडर्ड लाइब्रेरी, ठीक है ना। And after that, after standard library, there is a Unix operating system, जिसको हम लोग कर्नल बोलेंगे अभी, Unix operating system, ठीक है ना, you can say kernel. And after that, सबसे लो देर इज ए hardware resources, ठीक है ना। तो this particular segment is the particular, यानी कि जो Unix operating system लिख रहे हैं, that is the particular part of the, अब user basically, user का क्या responsibility है, तो user comes for processing, किसी भी तरह का processing job के लिए user आपका जो है system से interact होना चाहता है, तो user is what? User comes for processing and interact with the system. The user want to interact with the system. Now how user can interact with the system? So there is some utilities. So यूजर को इंटरेक्ट बंद करने के लिए देर इज सम यूटिलिटीज विद बाय द हेल्प ऑफ दैट यूटिलिटीज यूजर कैन इंटरेक्ट विद द सिस्टम। तो यूजर आपका जो है इंटरेक्ट करता है सिस्टम से। अब यूटिलिटी प्रोग्राम्स में आपका क्या आ जाएगा, एनी एग्जांपल कोई बताएंगे अंडर यूटिलिटी प्रोग्राम, बिकॉज वी ऑलरेडी हैव अ कॉन्सेप्ट इन ऑपरेटिंग सिस्टम यूटिलिटी प्रोग्राम्स, एनी एग्जांपल? General example, all text editor, everything. Text notepad, editor, sir, notepad. Compiler, interpreter, all comes under utility program. Okay, na? Now there is a standard library. A standard library means what? The function which provides functions for the different processes. So, any example of a standard library? Anything, jo physically aapka device se related hai. That consists of a standard library, like your devices, physical devices of computer system, ठीक है ना। तो physical devices में क्या आ जाएगा, your CPU, memory, ठीक है ना, you can say disk, hard disk, printer, any, so all are the keyboard, you can say all are the standard library, because it consists of the particular objects or device through which the user interaction should take place with the system. Now, after a standard library, there is a Unix operating system that is termed as kernel. Now, this is the main management. जो हम लोग सारा component discuss किए, component of OS. Yes, sir. So that component of OS is totally under kernel. Under consideration of this kernel. So, kernels के पास आपका authority है
ये सारे ऑपरेशंस को परफॉर्म करने के लिए, ठीक है ना। एक चीज यहाँ हो गया, स्टैंडर्ड हार्डवेयर इज द पार्ट ऑफ द पर्टिकुलर डिवाइसेस। स्टैंडर्ड लाइब्रेरी के अंदर हार्डवेयर नहीं आएगा। आई जस्ट गिव यू द हिंट दैट कि स्टैंडर्ड लाइब्रेरी तो हार्डवेयर कंसिस्ट ऑफ योर सीपीयू मेमोरी एंड अदर कंपोनेंट्स। व्हाट अबाउट द स्टैंडर्ड लाइब्रेरी अंडर एक तरीका सर ये प्रोग्राम होता है जिसके हेल्प से हम कर्नल का फीचर को एक्सेस कर सकते हैं। जैसे जैसे ये बायोस बोल सकते हैं इसको, जस्ट लाइक बायोस। यस बेसिक प्री प्रोग्राम्ड जो आपका है, तो हर ऑपरेटिंग सिस्टम का एक स्टैंडर्ड लाइब्रेरी होता है और उस लाइब्रेरी को के बेसिस पर आपका वर्कआउट होता है। तो अब यहाँ पर कंपोनेंट ऑफ ओएस जैसे हम लोग देखे, तो कंपोनेंट ऑफ अब यहाँ पर पर्टिकुलर हम लोग डिस्कस किए थे विंडोज बेस्ड या जनरलाइज बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम। तो अगर कंपोनेंट ऑफ लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम देखा जाए तो लिनक्स का कंपोनेंट क्या क्या हो गया उत्तम? यस सर, तो लिनक्स का कंपोनेंट कर्नल हो गया सर, सिस्टम यूटिलिटी और सिस्टम लाइब्रेरी। सबसे पहला कंपोनेंट आपका कर्नल हो गया, कर्नल। अब ये कर्नल इट इज द कोर पार्ट ऑफ लिनक्स एंड इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर मेजर एक्टिविटीज विद इन द सिस्टम। तो जो भी आपका मेजर एक्टिविटीज है या आपका जो अंडरलाइंग हार्डवेयर है, हार्डवेयर से यूजर को कनेक्टिविटी, तो ये आपका मेन सुपरवाइजरी प्रोग्राम है। सुपरवाइजरी प्रोग्राम दैट इज द कर्नल। नेक्स्ट जो कर्नल के बाद है आपका योर सिस्टम लेवल। अब हाउ व्हाई पेजिंग इज नॉट सपोर्टेड बाय कर्नल, उस पर हम लोग आएंगे। यहाँ से ही कंपोनेंट लेवल से ही आपका जो है आपका डिस्क्रिपेंसी स्टार्ट होगा, यानी कि डिफरेंसेस। तो सिस्टम लाइब्रेरी दैट कंसिस्ट ऑफ व्हाट, व्हाट डू यू थिंक? फंक्शन, स्पेशल फंक्शन सर, क्या जाएगा? प्री प्रोसेस प्रोग्राम सर, प्री प्रोग्राम। ऑल एप्लीकेशन प्रोग्राम्स जो भी आपका है, जैसे सिस्टम लाइब्रेरी में कोई एग्जांपल आप किए होंगे, जीसीसी कंपाइलर, ये सब का नाम सुने? जीपीपी, यस सर, MinGW, GCC++। हाँ। जैसे एक्सेसरीज आप यूज करते हैं किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम का, तो एक्सेसरीज पार्ट कंसिस्ट ऑफ दैट सिस्टम लाइब्रेरी के कहीं वो पार्ट है जिसके थ्रू आपका प्रॉपर फंक्शनिंग, स्पेशल फंक्शनिंग प्रोवाइड किया जाता है। नेक्स्ट इज द पर्टिकुलर सिस्टम यूटिलिटी, दैट इज द कंपोनेंट सिस्टम यूटिलिटी। अंडर सिस्टम यूटिलिटी आपका मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है कि टास्क ओरिएंटेशन, बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ सिस्टम यूटिलिटी टास्क ओरिएंट, प्रॉपर टास्क को ओरिएंट करना और टास्क को एग्जीक्यूट करना। तो दीज आर द मेन कॉम्पोनेंट विच इज गिविंग असिस्टेंस टू द कर्नल ऑफ द पर्टिकुलर लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम। देन देर इज ए फंक्शनिंग, तो जैसे हम लोग फंक्शन ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम देखे, तो वट इज द फंक्शन ऑफ बेसिक फंक्शन ऑफ कर्नल, दट इज द बेसिक फंक्शन ऑफ कर्नल। सबसे पहला चीज क्या है बेसिक फंक्शन? तो जो ऑपरेटिंग सिस्टम का फंक्शन है, दैट मीन एलोकेशन, रिसोर्स एलोकेशन इज द बेसिक फंक्शन। अब रिसोर्स एलोकेशन में किस तरह का रिसोर्स? तो योर हार्डवेयर रिसोर्स लाइक सीपीयू, रैम, मेमोरी, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस, ऑल आर ट्रीटेड एज ए रिसोर्स। तो योर कर्नल इज रिस्पॉन्सिबल फॉर रिसोर्स एलोकेशन। तो हाउ इट एलोकेट द रिसोर्स, what according to the details kernel have through which the resource is properly allocated through the kernel, kis tarah ka resource details rehta hoga, yani input output devices se related, yes, ram se related, cpu se related, kya details rakhta hoga wo device ka, hum log discuss kiye the device management mein, yes sir, to kis tarah ka detail rakhta hoga sir? हर एक तरह का सर, जैसे स्टोरेज रिलेटेड, हर डिवाइस का ड्राइवर सॉफ्टवेयर रिकॉग्निशन उसके पास है, डिवाइस ड्राइवर, तो थ्रू व्हिच द पर्टिकुलर डिवाइस इज प्रॉपर्ली रिकॉग्नाइज्ड बाय दैट पर्टिकुलर कर्नल ऑफ द ऑपरेटिंग सिस्टम। अंडर प्रोसेस मैनेजमेंट यू कैन से, प्रोसेस मैनेजमेंट में आपका जो है कर्नल का क्या रोल होगा शेड्यूल सर, करना होगा किस प्रोसेस पहले करना? हाँ, प्रोसेस मैनेजमेंट में आपका जो है कि आपका कौन सा मेमोरी पोर्शंस में एलोकेट होगा, कौन सा प्रोसेस कहाँ पर एलोकेट होगा, कितना स्पेस ऑक्यूपाई करेगा,
ये सारा आपका जो है ये कर्नल डिसाइड करेगा, कर्नल इज द मेन डिसीजन मेकर. नाउ अंडर दैट देयर इज अ मेमोरी मैनेजमेंट. जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि ये आईडी आपका जो है 32 बिट आर्किटेक्चर को फॉलो करता है, ये 16 बिट आर्किटेक्चर को फॉलो करता है, ठीक है ना, 64 बिट आर्किटेक्चर को फॉलो करता है. तो ये जो डिफरेंट सेगमेंट हम लोग बताते हैं, ये आर्किटेक्चर एक्चुअली किससे कोऑर्डिनेट करता है? आपका ऑपरेटिंग सिस्टम से, ठीक है ना. क्योंकि ऑपरेटिंग सिस्टम, ऑपरेटिंग सिस्टम आपका कंफर्टेबल नहीं है, या कोई पर्टिकुलर एप्लीकेशन है जो पर्टिकुलर ऑपरेटिंग सिस्टम के से कंफर्टेबल नहीं है, तो कंफर्टेबल नहीं है तो उसके लिए हम फिर वर्चुअल ऑपरेटिंग सिस्टम यूज करते हैं, ठीक है ना. बहुत सारा ओल्डर वर्जन है, जो ओल्डर वर्जन इन द सेंस व्हाट, डेटा हैंडलिंग के सेंस में या आर्किटेक्चर पॉइंट ऑफ व्यू से उसका वर्जन ओल्ड है कंपेयर टू द लेटेस्ट वर्जन ऑफ द ऑपरेटिंग सिस्टम. तो उस केस में हम लोग को वहां पर मेमोरी मैनेजमेंट में आपका जो है यूजर स्पेस और कर्नल स्पेस, दो स्पेस होता है ना जब हम लोग मेमोरी मैनेजमेंट पढ़ते हैं. तो आपका जैसे यहाँ जो प्रोसेस जाएगा और उस प्रोसेस को मेन एलोकेट करने के लिए हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम भी अवेलेबल होता है. देयर इज अ टू कंसेप्ट ऑफ यूजर स्पेस एंड कर्नल स्पेस. तो आपके मेमोरी पर ये दोनों आपका स्पेस ऑक्यूपाई होता है, यूजर के लिए स्पेस एलोकेट होता है और कर्नल, बिकॉज विदाउट कर्नल दैट पर्टिकुलर प्रोसेस इज नॉट प्रॉपरली एलोकेटेड ओवर देयर. नाउ यहाँ से आपका नॉन कंटिग्यूअस, यहाँ से आपका कॉन्टिग्यूअस मेमोरी लोकेशन हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है ना. कंटिग्यूअस मेमोरी लोकेशन जहां पर सिंगल प्रोग्रामिंग, सिंगल टास्क एग्जीक्यूशन और मल्टीपल टास्क एग्जीक्यूशन का बात आएगा. तो मल्टी प्रोग्रामिंग के केस में क्या होता है, फिक्स्ड और वेरिएबल पार्टीशनिंग हम लोग करते हैं. तो मल्टीपल प्रोग्रामिंग का मतलब है कि जब मल्टीपल प्रोसेस गेट एलोकेटेड टू परफॉर्म एनी एग्जीक्यूशन जॉब. तो मल्टी प्रोग्रामिंग के केस में हम लोग क्या पढ़े थे, फिक्स्ड और डायनेमिक पार्टीशनिंग. तो बोथ आर द पार्ट ऑफ द कंटिग्यूअस मेमोरी एलोकेशन. लेकिन आपका जो पेजिंग है, पेजिंग इज व्हाट, पेजिंग इज नॉन कंटिग्यूअस मेमोरी एलोकेशन का पार्ट है आपका पेजिंग और सेगमेंटेशन. अब इस क्वेश्चन में क्या है कि पेजिंग जो कर्नल, ये पेजिंग को अलाउ नहीं करता. कर्नल का मतलब, अब आपका जो लिनक्स मोड में पेजिंग का कॉन्सेप्ट क्या है, अगेन सेकेंडरी मेमोरी और प्राइमरी मेमोरी का अगर देखा जाए तो प्राइमरी मेमोरी इज मेनली कंटेन्स द फ्रेम्स एंड सेकेंडरी मेमोरी इज जस्ट मेंटेन द पेजेस. तो इक्वल साइज ऑफ पेजेस इज मेंटेन्ड बाय द सेकेंडरी मेमोरी एंड विच इज टू बी एलोकेटेड इन द इक्वल साइज ऑफ फ्रेम विच इज द पार्ट ऑफ मेन मेमोरी, फिजिकल मेमोरी. तो नॉन कंटिन्यूअस मेमोरी लोकेशन में, अब नाउ यहाँ पर आपका अगेन एक पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट है आपका इंटर प्रोसेस कम्युनिकेशन, IPC. यस सर, ये भी क्वेश्चन है, ठीक है ना. इंटर प्रोसेस कम्युनिकेशन आपको पता है पहले से. अब यहाँ पर इंटर प्रोसेस कम्युनिकेशन में देर आर सेवरल अप्रोचेज लाइक योर सेमाफोर, शेयर्ड मेमोरी, मैसेज पासिंग, पाइपिंग यानी पाइपलाइनिंग, ऑल आर यूज फॉर IPC, इंटर प्रोसेस कम्युनिकेशन. तो आपका इंटर प्रोसेस कम्युनिकेशन जैसे अदर आपका ऑपरेशन में यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज में यूज होता है, वैसे ही यहाँ पर भी लिनक्स में भी यूज होता है. लेकिन अब यहाँ पर जो डायरेक्टरी लेवल पर जो पार्ट है, यानी डायरेक्टरी स्ट्रक्चर जो हमारा है, वो डायरेक्टरी स्ट्रक्चर थोड़ा सा यहाँ पर डिफरेंट है विंडोज से, ठीक है ना. तो दैट डायरेक्टरी स्ट्रक्चर इज नॉट सपोर्टेड एज लाइक ए विंडोज टू मैनेज दैट पेज, ठीक है ना, इन नॉन कंटिग्यूअस एलोकेशन ऑफ द पर्टिकुलर मेमोरी. तो दैट्स व्हाई क्वेश्चंस जो आप भेजे हैं, एक मिनट, आंसर भेज दीजिए सर. ब्लेम पेज दैट पर्सन, इसका नाम सेव नहीं है सर. उत्तम कुमार 984 लाखनऊ. हां, द लिनक्स कर्नल डज नॉट अलाउ पेजिंग आउट ऑफ कर्नल मेमोरी, ठीक है ना. तो व्हाट इफेक्ट डज दिस रिस्ट्रिक्शंस हैव ऑन कर्नल्स डिजाइन, what are the two advantage and disadvantage of this design decision. So advantage iska kya hoga, disadvantage to aap bata sakte hain ki properly aapka allocations of the data nahi ho payega, lekin advantage kya hai iska, what do you think?
पेजिंग अगर हमारा प्रॉपर मेमोरी से बाहर का अगर हमारा जो है पेजिंग अलाउ नहीं करता है कर्नल, तो इसका एडवांटेज तो है। एडवांटेज क्या है? मेमोरी प्रोटेक्शन हो गया, जस्ट लाइक प्रोटेक्शन और सिक्योरिटी लेवल पर आप ज्यादा आपका सिक्योर है कंपेयर टू अदर ऑपरेटिंग सिस्टम। तो आप यहाँ पर ये चीज बता सकते हैं कि योर डेटा इज हाईली सिक्योर्ड बिकॉज उसको माउंट नहीं करने देगा अगर आपका मेमोरी जो है कर्नल मेमोरी से अगर एक्सीड करता है। ये चीज तो हम लोग वहां पर विंडोज में चेक कर रहे थे, जनरल ऑपरेटिंग सिस्टम में भी तो हम लोग लिमिट रजिस्टर चेक कर रहे थे ना। यस सर, वही चीज वही क्वेश्चन को यहाँ लिनक्स के बेस्ट में पूछा गया है। वहां पर भी हम लोग टीएलबी जब जनरेट कर रहे थे, यानी कि आपका जब फिजिकल एड्रेस जनरेट कर रहे थे, तो लॉजिकल एड्रेस को लिमिट रजिस्टर से लेंथ से चेक कर रहे थे, चाहे वो कॉन्टिग्यूअस मेमोरी एलोकेशन हो या नॉन कॉन्टिग्यूअस मेमोरी एलोकेशन हो। तो उस कंडीशन में को अगर चेक करने में नहीं एलोकेट कर रहा है तो दैट इज द एडवांटेज पार्ट। अब इसका डिटेल्स आंसर हम आप बोलेंगे तो इसका डिटेल्स आंसर जो है वो शेयर कर देंगे, या क्या लिखना चाहिए इसका आंसर आर्किटेक्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से। एनी अदर क्वेश्चन? सर थोड़ा सा क्वेश्चन था वर्चुअल पेजिंग के रिलेटेड, कोई कांसेप्ट था सर उसमें थोड़ा सा? पेजिंग वो जो जितना भी पेज रिप्लेसमेंट हम लोग डिस्कस किए हैं दैट इज द डिमांड पेजिंग। वर्चुअल का मतलब हो गया डिमांड पेजिंग। जो भी हम लोग डिस्कस किए हैं ऑल आर रिलेटेड टू द डिमांड पेजिंग। वंस द पेज इज डिमांडेड विद इन द सिस्टम देन दैट पेज इज गेट एलोकेटेड एंड बाय रिप्लेसिंग द अदर पेज इफ द फ्रेम इज नॉट अवेलेबल फॉर एलोकेशन। अगर कोई फ्रेम अवेलेबल नहीं है तो आपका, अब इसीलिए तो नंबर ऑफ फ्रेम्स की बात करते हैं वहां पर। नंबर ऑफ फ्रेम्स आपका जब इंक्रीज करेगा, ठीक है ना, व्हेनेवर व्हेन नंबर ऑफ फ्रेम्स इंक्रीजेस, ठीक है, तो पेज फॉल्ट ऊपर डिक्रीजेस। यस बिकॉज लेस नंबर ऑफ पेज रिप्लेसमेंट इज नीडेड। तो आपको एक क्वेश्चन भी दिए थे, असाइनमेंट में बनाए भी थे आप, अगर सिंगल एक फ्रेम से लेकर दो तीन चार पांच छह सात फ्रेम तक आप बनाए थे, तो आप देखें कि जब सात फ्रेम यूज कर रहे हैं तो एटलीस्ट सात रेफरेंस पेज तो आपका एलोकेट हो सकता है। अब उसमें अगर कोई पेज रिपीटेशन हुआ तो स्किप भी करेंगे, तो सात फ्रेम में विदाउट एनी रिप्लेसमेंट यू कैन एलोकेट पर्टिकुलर रेफरेंस पेज इजिली। So your system allocate reference page easily, though so it will reduce the page fault during allocation of the process, aapka jo pages in the physical memory. So that is the particular part. Iske alawa koi question? Isi mein sir ek question aaya tha sir, what is page stealing sir or tracing stealing? ये तुमने पता पेज स्टीलिंग आपका जो है पेज रिमूवल को भी कह सकते हैं, ठीक है ना। आपका जैसे कोई पेज अगर ऑलरेडी आपका है एलोकेटेड है तो उस पेज को आप स्किप कर जाते हैं, ठीक है। तो एक्चुअली जब वहां पर LRU ऑप्टिमल और FIFO एल्गोरिथम की बात करते हैं तो LRU में वो कंसिडर्ड हो जाता है, FIFO में वो कंसिडर्ड नहीं होता है, ठीक है सर। ऑब्जेक्टिव में आया हुआ है, कितना है ऑब्जेक्टिव में है। पेज स्टीलिंग इज अ साइन ऑफ एफिशिएंट सिस्टम, दूसरा ऑप्शन इज टेकिंग पेज स्टीलिंग डिमांड पेजिंग से ही रिलेटेड है।
ठीक है ना, क्योंकि जब आप पेज रिप्लेसमेंट करते हैं तो उसी समय में आपका जो है पेजेस जो एलोकेशन आप करेंगे फ्रेम्स में, वो वहां पर ही आपका पेज स्टीलिंग का कॉन्सेप्ट होगा। ठीक है, पेज स्टील का कॉन्सेप्ट, जैसे आप स्किप करते हैं पेज को, तो जो पेज आपका ऑलरेडी एलोकेटेड है फ्रेम में, अगर सेम पेज अगर आ गया तो वहां पर क्या करते हैं, पेज को स्किप करके फर्दर आप पेज रेफरेंस को जाते हैं जिस पेज में आपको यूज करना होता है। ऑप्शन टू या फोर आपका स्टीलिंग, पेज स्टीलिंग का अगर देखा जाए तो दो तीन पॉइंट हो सकता है यहाँ पर पेज स्टीलिंग में। बी, ऑप्शन बी बी लग रहा है ना? ऑप्शन सर उसमें ऑब्जेक्टिव है सर, इसलिए ऑप्शन सर बी। क्या ऑब्जेक्टिव में आया क्या पेज स्टीलिंग? यस सर, ऑब्जेक्टिव में, ऑब्जेक्टिव में चारों। तो बोले ये बड़ा क्वेश्चन तो नहीं लग रहा हमको, क्या था ऑप्शन, क्या था उसमें? पहला सब बोलेगा सर, पहला है इज अ साइन ऑफ एफिशिएंट सिस्टम, दूसरा ऑप्शन इज टेकिंग पेज फ्रेम फ्रॉम अदर वर्किंग सेट, और तीसरा शुड बी द टर्न ट्यूनिंग गोल, फोर्थ है इज टेकिंग लार्ज डिस्क स्पेसेस फॉर पेज पेजेस पेज आउट, और फिफ्थ नन ऑफ अबव। वही वर्कसेट पहला कौन क्या बोले सर? सेकंड ऑप्शन इज टेकिंग पेज फ्रेम्स फ्रॉम अदर वर्किंग सेट्स। नहीं, टर्निंग गोल ये तो नहीं होगा, लार्जर डिस्क स्पेस से इसका कोई रिलेशन नहीं होगा, साइन ऑफ इफिशियंट सिस्टम से भी रिलेटेड नहीं है पेज स्टीलिंग। एक वर्कसेट, एक कौन क्या बोले हैं सबसे पहले क्या बोले एक बार? इज टेकिंग पेज फ्रेम्स फ्रॉम अदर वर्किंग सेट्स।